ଏଠି କହିଲା 32 ନମ୍ବରଟା ମୃତର କେନ୍ଦ୍ର ହେଉଛି ଓ ସିବିଡ଼ି କୋଣ କହିଲା 65 ଡିଗ୍ରୀ, ତାମାନେ ଏଇ କୋଣଟା ତୁମର ଦେଲା 65 ଡିଗ୍ରୀ ହେଲା। ତୁମର ଏଇ କୋଣଟା ସବୁବେଳେ ପାଇଁ ଗୋଟେ ବୃତ୍ତର ଯେଉଁଟା ତୁମକୁ ଦେଇଥିବ କେନ୍ଦ୍ରସ୍ଥ କୋଣ ତା'ର ବିପରୀତ କୋଣ ସାଙ୍ଗରେ ସମାନ। ତାହେଲେ ଇଏ ଯଦି ତୁମର ଏଇଟା ଯଦି 65 ଡିଗ୍ରୀ ହେଉଛି ତାହେଲେ ଏଇ କୋଣଟା ୟା ସାଙ୍ଗରେ ସମାନ। ତାହେଲେ ଇଏ ବି କେତେ ହେଲା ତୁମର 65 ଡିଗ୍ରୀ। ଆମକୁ ମାଗିଛି କ'ଣ ABC ଚାପର କେନ୍ଦ୍ରସ୍ଥ କୋଣ। ଆଚ୍ଛା, ଏଇ ଯେଉଁ କୋଣଟା ଆମେ ତିଆରି କଲେ ଏଇ କୋଣଟା ତୁମର ହେଉଛି ABC ଚାପର କେନ୍ଦ୍ରସ୍ଥ କୋଣର ବିପରୀତ କୋଣ, କାହିଁକିନା ଏଇ ଯେଉଁ କୋଣଟା ଆମର ହେଇଛି ଏଇ କୋଣଟା ତୁମର ହେଉଛି ABC ଚାପର ଏଇଟା ବିପରୀତରେ ଏଇଟା ଉତ୍ପନ୍ନ ହେଇଛି। ତେଣୁ ତୁମର କେନ୍ଦ୍ରସ୍ଥ କୋଣଟା ହେଉଛି ବିପରୀତ କୋଣର କେତେ ନା 2 ଗୁଣ। ତାହେଲେ ଏଇ କୋଣଟା ତୁମର କେତେ ହେବ ନା 65 × 2 = 130 ଡିଗ୍ରୀ, ସି ଅପସନ୍ଟା। 33 ନମ୍ବର କହିଲା ଯଦି ଗୋଟେ ବୃତ୍ତରେ 12√2 ସେଣ୍ଟିମିଟର ଏକ ଜିଆ କେନ୍ଦ୍ରରେ ଯଦି 90 ଡିଗ୍ରୀ କୋଣ ଉତ୍ପନ୍ନ କରେ କେନ୍ଦ୍ରରେ ମାନେ କେନ୍ଦ୍ରସ୍ଥ କୋଣଟା, ତାହେଲେ ବୃତ୍ତରେ ବ୍ୟାସାର୍ଦ୍ଧଟା କେତେ। ତୁମ ପୂର୍ବ ଭିଡ଼ିଓରେ କୁହାହେଇଥିଲା ଯଦି ତୁମର କେନ୍ଦ୍ରରେ ଗୋଟେ ଜିଆ ଦ୍ୱାରା କେନ୍ଦ୍ରରେ ଯଦି ତୁମର 90 ଡିଗ୍ରୀ କୋଣ ଯଦି ଉତ୍ପନ୍ନ ହେଉଛି ତାହେଲେ ଏଇ ଜିଆ ଦ୍ୱାରା ତୁମର କେନ୍ଦ୍ର ଯଦି 90 ଡିଗ୍ରୀ କୋଣ ଯଦି ଉତ୍ପନ୍ନ ହେଉଛି ତାହେଲେ ତୁମର ଜିଆଟା ତୁମର କ'ଣ ହେବ ନା ବ୍ୟାସାର୍ଦ୍ଧର √2 ଗୁଣ ହେବ ହେଲା। ତାହେଲେ ଏଠି ଦେଖ, ଏଠି ଆମକୁ ସେ କ'ଣ କହିଲା ନା ଏଠି ଆମକୁ କହିଲା ଯେ ଏଠି ଯେଉଁ 12√2 ଯେଉଁ ଦେଲା ତାହେଲେ ଏଠି ଜିଆର ଦରକାର, ତାହେଲେ ଏଠି କେତେ ଦେଲା 12√2, କେନ୍ଦ୍ରସ୍ଥ କୋଣ ତ ଆମକୁ 90 ଡିଗ୍ରୀ ଦେଇଦେଇଛି। ତାହେଲେ ବର୍ତ୍ତମାନ √2r = କେତେ ହେବ ନା 12√2, √2r = 12√2। ତାହେଲେ ସେ ଆମକୁ କ'ଣ ମାଗିଛି ନା ସେ ଆମକୁ ମାଗିଲା ବୃତ୍ତର ବ୍ୟାସାର୍ଦ୍ଧ କେତେ। ତାହେଲେ √2 ଏଠି ଗୁଣ ନେଇକି ଅଛି, ତାହେଲେ ଏପଟକୁ ଆସିଲେ କ'ଣ ହେବ ନା ହରଣ ହେବ, ତାହେଲେ 12√2/√2। ତାହେଲେ √2/√2 କଟିଗଲା, ସେମାନେ କେତେ ହେଲା ନା 12। ତାହେଲେ r = ତାହେଲେ କେତେ ହେବ ନା 12, ସି ଅପସନ୍। 34 ନମ୍ବର କହିଲା ABC ଯାକ ବୃତ୍ତାନ୍ତରିତ ଚତୁର୍ଭୁଜ, ABCD ଏଇଟା ଗୋଟେ ବୃତ୍ତାନ୍ତରିତ ଚତୁର୍ଭୁଜ। ଯଦି ଏ କୋଣ ଅନୁପାତ ସି କୋଣ ଯଦି 1:3 ହୁଏ ତାହେଲେ ଏ କୋଣଟା ଯଦି x ହେବ ତାହେଲେ ସି କୋଣଟା କେତେ ହେଇଯିବ 3x। ତାହେଲେ ଏଇଟା ହେଲା x, ଏଇଟା ହେଲା 3x। ଆମେ ଜାଣିଛେ ଯେ ବୃତ୍ତାନ୍ତରିତ ଚତୁର୍ଭୁଜର ବିପରୀତ କୋଣଟା ମିଶିକି 180 ଡିଗ୍ରୀ, ତାହେଲେ x + 3x = ତାହେଲେ କେତେ ହେବ ନା 180 ଡିଗ୍ରୀ। ତାହେଲେ ଏଠି 4x = କେତେ ହେଲା ନା 180 ଡିଗ୍ରୀ। ତାହେଲେ x = କେତେ ହେବ ନା 180/4 = କେତେ ହେବ ନା 45 ଡିଗ୍ରୀ। ଆଚ୍ଛା, ସେ ଆମକୁ କହିଲା BCD ଚାପର ଅନ୍ତର୍ଲିଖିତ କୋଣର ପରିମାଣ କେତେ। BCD ଚାପ ଏଇଟା ହେଲା ତୁମର BCD ଚାପ, BCD ଚାପର ଅନ୍ତର୍ଲିଖିତ କୋଣ ମାନେ ଏଇ BCD କୋଣଟା। ତାହେଲେ BCDଟା ତାହେଲେ ଆମର କେତେ ଅଛି ନା 3x, ତାହେଲେ x ଆମେ କେତେ ପାଇଲେ 45 ଡିଗ୍ରୀ। ତାହେଲେ 3x କେତେ ହେବ ନା 3 × 45 = 135 ଡିଗ୍ରୀ। ତାହେଲେ ଏଇଟା କେତେ ଆସିଲା ନା 135। ଏଠି କହିଲା ABCD ଏକ ବୃତ୍ତାନ୍ତରିତ ଚତୁର୍ଭୁଜ, ଏଇଠି ABCଟା ହେଉଛି ଗୋଟେ ବୃତ୍ତାନ୍ତରିତ ଚତୁର୍ଭୁଜ। BCD ଚାପର ଅନ୍ତର୍ଲିଖିତ କୋଣର ପରିମାଣ କେତେ ହେଲା 128 ଡିଗ୍ରୀ। ତାହେଲେ BCD ଚାପର ଅନ୍ତର୍ଲିଖିତ କୋଣ କହିଲେ ଏଇ କୋଣଟାକୁ ବୁଝିବ। ତାହେଲେ BCD ଚାପ ହେଉଛି ଏଇଟା, ଏଇ ଚାପର ଅନ୍ତର୍ଲିଖିତ କୋଣ ହେଉଛି ଏଇଟା, ତାହେଲେ ଏଇ କୋଣଟା ଆମକୁ କେତେ ହେଲା ନା 128 ଡିଗ୍ରୀ। ହେଲେ ଏମ୍ଟା ହେଉଛି BAD ଚାପ ଉପରିସ୍ଥ ଏକ ବିନ୍ଦୁ, ତାହେଲେ ଏମ୍ଟା ହେଉଛି BAD ଚାପ ଉପରିସ୍ଥ ଏକ ବିନ୍ଦୁ। ତୁମେ ଏଠି ନିଅ କି ଏଠି ନିଅ କି ଏଠି ନିଅ, ଯେଉଁଠୁ ନେଉଛ ନିଅ, କିନ୍ତୁ ସେଇଟା BAD ଚାପ ଉପରେ ରହିବା ଦରକାର। ତାହେଲେ BMD କୋଣଟା କେତେ, BMD କୋଣଟା କେତେ, ଏଠି ଲକ୍ଷ୍ୟ କର, ଏଠି BMD କୋଣ କି BAD କୋଣ ହେଉ ଏଇ କୋଣ ଗୁଡ଼ା ତୁମର ହେଉଛନ୍ତି ଗୋଟା BAD ଚାପର ଅନ୍ତର୍ଲିଖିତ କୋଣ, ବା ସେଇ ଦୁଇଟା କୋଣ ହେଉଛନ୍ତି BCD ଚାପର ବିପରୀତ କୋଣ ହେଲା। ତାହେଲେ ଆମେ ଜାଣିଛେ ଯେ ଏଇ କୋଣ ମାନେ ABCD ଯେଉଁ ଆମର ଥିଲା ବୃତ୍ତାନ୍ତରିତ ଚତୁର୍ଭୁଜ, ତାହେଲେ ଏଇ କୋଣ ଯୁକ୍ତ ଏଇ କୋଣଟା ମିଶିକି 180, ତାହେଲେ ଇଏ ଯଦି 128 ହେଲା ତାହେଲେ ଏଇ କୋଣଟା ତାହେଲେ କେତେ ହେବ ନା 180ରୁ ତୁମେ 128ଟାକୁ ବାଦ୍ କର, ବିୟୋଗ କରିଦିଅ, କେତେ ହେଲା
बावन डिग्री, तेल ये कोण जो तुम्हारे बावन डिग्री है ये कोणटा तुम्हारे कैसे हम ना से बावन डिग्री कहीं ना दुटा को गोटे चापर अंतलिखित कोण भाई बी सी डी चापर विपरीत कोण आंसर कैसे आसला ना बावन डिग्री। छत्तीस नंबर कहला गोटे वृत्तर एक चापर डिग्री पर शहे कोड़े डिग्री एटा गोटे वृत्तर कौन कहला ना गोटे वृत्तर एक चापर डिग्री पर शहे कोड़े डिग्री एटा गोटे वृत्त वृत्तर एक चापर डिग्री पर डिग्री पर कहे आम केन्द्र सेकंडा बुझे तेल केन्द्र सेकंडा मुझे के कहला ना शहे कोड़े डिग्री तेल बर्तमान यही चापर केन्द्र सेकंडा के शहे कोड़े डिग्री हेले उक्त चापर विपरीत चाप बर्तमान यही चापटार अर्थात जदि ना देद ए एक्स बी चापर विपरीत चापर ये किए हम ना ए वाइब चाप तेल ए वाइब जदि तार विपरीत चाप हुए से विपरीत चापर अंतर्लिखित कोण ए विपरीत चापर अंतर्लिखित कोण जोटा से तुम एक्स बी चापर विपरीत चापांतर्लिखित कोण तेल ये जदि तुम शहे कोड़े डिग्री है तेल ये कोणटा के कोणटा हूँ केन्द्र से कोण अधा अधा तेल के शहे कोड़े बै टू सेवन सिक्सटी डिग्री देखिए कहला बीओसी कोणटा कहला सतुरी डिग्री तो मैंने केन्द्र सेकंड आम गोटे के सतुरी केन्द्र सेकंड जो सतुरी होती बीएससी जाऊँ तरह विपरीत कोण तेल ये कोणटा तेल के ना केन्द्र स्तर अधा सतुरी अधा तेल के ना पैंतीस डिग्री तेल बर्तमान बीएससी कोणटा आम के पाइले ना पैंतीस डिग्री कहला ए बी ओ कोणटा के पंद्रह डिग्री ए बी ओ कोण तेल यही कोणटा आम गोटे के ना पंद्रह डिग्री देख पूर्व भिडियो जे आमर एक कोणटा हूँ ना एक कोण युक्त एक कोण तेने एक कोण युक्त एक कोणटा तुम हूँ एक कोण तेल टोटालटा तुम जो पैंतीस डिग्री है तेल एक कोणटा तेल के तुम से मागिजी एसीओ तेल एक कोणटा के एक कोण रु मैंने तुम एसीओ कोण इज इक्वाल टू एसीओ कोण समान बीएससी कोण माइनस किए हम ना एबीओ कोण कहीं तुम एसीओ कोण युक्त एबीओ कोण इज इक्वाल टू ए बीएससी कोण तेल तुम बीएससी कोणटा के पैंतीस माइनस बीएससी कोणटा के पैंतीस माइनस ए बीओटा के पंदर इजिकल टू के कोड़े डिग्री कहला गोटे वृत्तर अंतर्लिखित रम्बस देख गोटे वृत्तर अंतर्लिखित रम्बस हूँ एक कौन ना वर्गचित्र वृत्तांतरित रम्बस हूँ एक वर्गचित्र कहीं ना रम्बस देख चारटा एक भाव सामान आ गोटे चतुर्भुज जब वृत्तांतलिप्त जब हुए तेल तार विपरीत कोणटा कौन हम ना मिसिक तुम शहे अशी हम तेल यही कोण युक्त यही कोण मिसिक के शहे अशी जेहेतु रम्बस तेणुता विपरीत कोणटार परिमाणटा सामान एटा जब एक्स दल एटा जब एक्स दल तेल एक्स प्लस एक्स इजिकल टू के शहे अशी तेल टू एक्स इजिकल टू के हम शहे अशी टू एक्स कहीं ना या परिमाणटा जहाँ या परिमाणटा से तेल एक्स इजिकल के नाइंटी तेल वृत्तांतलिप्त रम्बस हूँ एक वर्गचित्र से रम्बसर बाहुर दैर्घ्य है टू रुट टू तेल रम्बस बाहुटा तेल के ना टू रुट टू अर्थात वर्गचित्र बाहुटा के टू रुट टू हेल्ले वृत्तर व्यासार्ध के लक्ष्य कर वृत्तर व्यासार्ध मगुच मान बर्तमान यो वर्गचित्र कर्णटा तुम ये कौन हम वर्गचित्र कर्णटा हो तुम वृत्तर व्यास अच्छा बर्तमान देख या जो आम कौन थोड़ा ना देद ए बी सी डी बर्तमान देख ए बी सीटा तुम यहाँ गोटे कौन हम समकोणी समद्विबाहु त्रिभुज समकोणी समद्विबाहु त्रिभुजर कर्ण सामान रुट टू इंटु बाहुर दैर्घ्य रुट टू इंटु बाहुटा के ना टू रुट टू तेल रुट टू इंटु टू रुटा के रुट टू इंटु रुट टू के टू दुई दुणे चार बर्तमान तेज़े व्यासटा तेल के पाईगले चार व्यासर जब चार है सी आमको मागिजी कौन ना वृत्तर व्यासार्थ के आम डीटा के पाइले ना फोर तेल आर इज इक्वल टू डी बै टू आर टा हो व्यासार्थ तेल चार बै टू सेवन के दुई एक ज्या वृत्त को जो दुईट चापर भाग कै ये वृत्त यहाँ गोटे ज्या जो दुईट चापर भाग कै बर्तमान ना देवा धर ए एक्स बीटा है ए वाई कहला जो दुटा चापर भाग कर डिग्री परिमाप अनुपात है तीन अनुपात पाँच अर्थात यही जो क्षुद्र चापटा केन्द्र जो कोण उत्पन्न कर केन्द्रस्थ कोण आम कहूना क्षुद्र चाप द्वारा केन्द्र उत्पन्न कोण को कहा जाए केन्द्रस्थ कोण तेल ये जो ए एक्स बी चापटा ये केन्द्र जो कोण उत्पन्न करा तुम हूँ आम आपटा के कहला ना तीन यहाँ हूँ तुम मानते तीन अनुपात होन अनुपात जी मैंने यहाँ के थ्री एक्स सेमती बृहत चापटा के ना फाइव एक्स
गोटे क्षुद्र चाप आ गोटे बृहत चाप मिसिक पूरा वृत्तटा गठित होती यहाँ हूँ गोटे क्षुद्र चाप यहाँ हूँ गोटे बृहत चाप ये दुटा मिसिक गोटे वृत्तटे गठित है तेल ये वृत्तटा के डिग्री ना पूरा हूँ 360 डिग्री तेल क्षुद्र चापटा ये के 3x युक्त बृहत चापटा ये के 5x इजिकल टू के 360 तेल 8x इजिकल टू के 360 तेल एक्स इजिकल टू के 360/8 360/8 तुम टी के 45 डिग्री कहला क्षुद्र चापड़ा टी पड़ी आम के क्षुद्र चापड़ा तेल के 3x तेल आम एक्सटा के 45 तेल 3x इजिकल टू 3×45 शहे ना के 135 डिग्री 135 डिग्री एटी कहला ए चित्र रे ए बी इजिकल टू बी सी इजिकल टू एसी तेल ए बीटा जहाँ बी सीटा से जहाँ एसीटा से देख त्रिभुज ए बी सी रे ए बी इजिकल टू बी सी इजिकल टू एसी अर्थात तुम्हार ए बी सी एक कि प्रकार त्रिभुज होगा ना समबाहु त्रिभुज कहीं तरह तीन टाक बाहर दर्घ्य सामान जदि समबाहु त्रिभुज होगा तो तरह प्रत्येक कोण परिमाण के 60 डिग्री तम ये तुम बी एस सी कोणटा 60 डिग्री ए बी सी कोणटा भी 60 डिग्री और एसी बी कोणटा 60 डिग्री तेल यही कोण परिमाणटा के 60 डिग्री तेल से आमको मागिच कौ कोण ना बी डी सी कोण लक्ष्य कर ये बी डी सी कोण देख बी डी सी कोण यहाँ हूँ तुम बी सी चापर विपरीत सेम देख बी सी चापर विपरीत देख आ गोटे कोण थी किए ना यहाँ देख बी ए सी कोण तमें तुमको ये मागिच देख बी डी सी कोण मुझे कही पूर्व ये भिडियो पूर्व पार्टे यदि आमको बी डी सी कोण जो कौन तुम्हें ये बर्तमान कौन कर डीटा को कोणटा को उठे दि बर्तमान कौ चापटा पाइला बी सी चाप तेल बी सी चापर यहाँ हूँ विपरीत कोण सेमती आ गोटे देख से अच्छे बी एस सी कोण बी एस सी कोण भी सेमती कोणटा को तुम ये उठे दि कौ चापटा पाइला से बी सी चाप तेल बी एस सी कोणटा हूँ से बी सी चापर विपरीत कोण बी डी सी कोणटा भी तुम रोचे बी सी चापर विपरीत कोण तेने बी सी चापर तो विपरीत कोणर परिमाण गुड़िक सामान तेल बर्तमान यही चाप यही कोणटा तुम जो 60 डिग्री है तेल यही कोणटा के डिग्री हे से 60 डिग्री ये देख 41 नंबर जो प्रश्न दे प्रश्न आम ठीक 32 नंबर गोटे कले ठीक कहला ए सी कोणटा तुमको दे 100 डिग्री यही कोणटा आमको दे 100 डिग्री हेल्ले सी बी बी कोण केणटा केणटा हूँ यही कोणर विपरीत कोण सागे यहाँ सामान तेल यही कोणर विपरीत चापा दी तो कोणटा के ये ए सी कोणटा तेल यार परिमाणटा के ना 100 अधा तेल के 50 डिग्री तेल यही कोणटा जो तुम 50 डिग्री हे तो यही कोणटा मैं कैसे डिग्री हे से 50 डिग्री कहला पार्श्व चित्र रे एडी समांतर बी सी देख एडी समांतर बी सी अच्छा जदि एदिरा जदि समांतर तुम जो सरलेखा है यहाँ जो गोटे छेद गोटे जाए तेल यही कोण युक्त यही कोण इजिकल टू 180 डिग्री कारण छेदकर एक पार्श्वस्थ अंतस्थ कोणर समष्टि तो से भाया बर्तमान एडी समांतर जो तुम बी सी होगा जो तुम छेदकटा होती तुम यही कोणटा मैंने ए बी सी कोण युक्त बी ए डी कोण मिसिक 180 डिग्री तेल तुम ए बी सी कोणटा तुम ये के 80 डिग्री देदेला तेल ए बी सी कोणर परिमाण जो 80 है तेल बी ए डी कोणटा तेल के 180-80 इजिकल टू के 100 डिग्री तेल यही कोणटा तेल आम ये पाइले ना 100 डिग्री पाइले से आमको मागिच बी सी डी कोण तेल यही कोणटा से ये मागिच बी सी डी कोण ये लक्ष्य कर ये लक्ष्य कले आम देखा जे तुम ये जो ए बी सी डी ये तुम हूँ जो ए बी सी डीटा एक वृत्तांत लिप्त चतुर्भुज ए बी सी टाइम ये कौन ना वृत्तांत लिप्त चतुर्भुज है वृत्तांत लिप्त चतुर्भुजर विपरीत कोणर परिमाण विपरीत कोणर समष्टि गुड़ा हूँ परस्पर परिपूरक अर्थात ये ए कोण युक्त सी कोण बा बी ए डी कोण युक्त बी सी डी कोण इजिकल टू 180 डिग्री यही कोणटा जदि आम 100 डिग्री होगा तेल यही कोणटा के 180 रु 100 वियोग करदेव वियोग कले आम के पाइबा ना ये आम पाइबा 80 डिग्री ठीक कहला ए बी सी डी हूँ एक वृत्तांचलित चतुर्भुज ए बी डी कोण दे 70 डिग्री तेल यही कोणटा तुमको देला ये के 70 डिग्री बी सी डी कोण दे 100 डिग्री यही कोण दे 100 डिग्री हेले ए डी बी कोणटा केई कोणटा से कहते ये मागिच ए बी सी डी तो हूँ गोटे वृत्तांचलित चतुर्भुज तम जो वृत्तांचलित चतुर्भुज हुए तेल तुम बी ए डी कोण युक्त बी सी डी कोण इजिकल टू के डिग्री हे ना 180 डिग्री कहीं वृत्तांचलित चतुर्भुजर विपरीत कोण गुड़िक परस्पर होती कोण ना परिपूरक ये जदि 100 है ये कोणटा के 180 रु
ताले बीएडी कोणटा तुम बाहर करवा ताले ए कोणटा तुम्हारे केते हबो ना 180 रु तुम्ही वियोग करियो कोटा कोना बीसीडी कोणटा केते 100 ताले 180 रु 100 गले केते ला 80 डिग्री ताले एटा तुम्हारे केते डिग्री ला ना 80 डिग्री। अच्छा वर्तमान तुम्हें देख त्रिभुज एबीडी, त्रिभुज एबीडी रे तुम्हार ए कोणटा केते पाइल ना 80 डिग्री एटा दे केते 70 डिग्री ताले ए कोणटा केते केमति बाहरिबो ना त्रिभुज तीन कोण समष्टि 180 डिग्री ताले ए जो डी कोणटा अर्थात ए डी बी कोण इज इक्वल टू 180 माइनस ए कोण युक्त ए कोण ताले ए कोणटा आम के पाइचे ना 80 पाइचे अर्थात बी ए डी कोणटा केते पाइचे ना 80 युक्त तुम ए बी डी कोणटा केते अछि ना 70 सन 180 माइनस 80 प्लस 70 केते 150 ताले 100 150 गला केते 30 डिग्री ताले ए चित्र रे ए डी सी कोण देला 130 डिग्री। देखो ए प्रश्नटा मध्ये पूर्व जो जेमिति अंक उठे हमें पूर्व करे सेही पैटर्न होबो ठीक लक्ष्य कर एटी ए बी सी डी टा देखो वृत्तांतरित चतुर्भुज, वृत्तांतरित चतुर्भुज आम क्या कहवा जदि गोटे वृत्त उपरे जदि गोटे वृत्तर उपरे उपरिस्थ गोटे चतुर्भुजर चारटा एक बिंदु जदि थिबो अर्थात गोटे चतुर्भुजर चारटा एक शीर्ष जदि गोटे वृत्तर उपरिस्थ हुए तबे सेटा गोटे होउछि वृत्तांतरित चतुर्भुज ताले तुम ये लक्ष्य कर ताले एठी जो तुम लक्ष्य कर देख एठी ए जो ए बी सी डी कहला ये चारटा एक शीर्ष को लक्ष्य कर वृत्तर उपरिस्थ तेणु ए बी सी डी होउछि एक वृत्तांतरित चतुर्भुज ताले ए कोणटा आम के 130 ताले ए कोणटा केते हबो कहीं वृत्तांतरित चतुर्भुजर विपरीत कोण हो परस्पर परिपूरक ताले ये जदि 130 है तेल ए बी सी कोण ताले केते हबो ना 180 माइनस 130 इज इक्वल टू केते 50 डिग्री ताले ए कोणटा आम एठी केते पाइगले 50 डिग्री। अच्छा ये देख ये जो ओ केन्द्रटा दे ओ केन्द्रटा लक्ष्य कर टिके ओ केन्द्रटा तुम ये देखिए कौ जिटा ये जाए ना एपी आम जाए जाचे वृत्तर जो जिरे उपर मैंने मैंने वृत्तर केन्द्रटा अवस्थित से जिटा को आम कौन कह व्यास बर्तमान एटा तो तुम ये कौन होगा ना व्यास होगा एबि जो तुम व्यास है तुम ये ए डी बी चाप हो कि ए सी बी चाप हो ये दुटा को आम कौन कहवा ना अर्धवृत्त ये दुटा को आम कौन कहवा ना अर्धवृत्त अर्धवृत्तर अंतर्लिखित कोणटा हूँ 90 डिग्री तेनाली देख यहाँ जो गोटे वृत्त होमर यहाँ जो तुम व्यास हुए अर्ध मैंने जो अर्धवृत्तर अंतर्लिखित कोणटा जानवे केमती मुझ तुमको पूर्व पार्ट भिडियो भी कही जो व्यासर दुई प्रांत बर्तमान यही प्रांत गोटे जिगला यही प्रांत गोटे जिगला दुटाक जिया जाए कि जो भी परस्पर को वृत्त उपरिस्थ जो बिंदु छेद करदे से ही कोणटा तुम ये कत डिग्री हो 90 डिग्री तेल ये लक्ष्य कर ए प्रांत गोटे जिगला किए एसी बी प्रांत आ गए जिया किए गला बीसी परस्पर को ये वृत्त उपरिस्थ सी बिंदु जाए छेद कले तो बर्तमान ए सी बी कोणटा तेल ये हम ना 90 डिग्री तेल यही कोणटा आम ये पाइले के 90 डिग्री एवं यही कोणटा आम ये पाइजे के 50 डिग्री तेल से आमको मांगा बी ए सी कौन तेल यही कोणटा के त्रिभुज ए बी सी तीन टा एक कोण मिसिक 180 डिग्री आठ गोटे कोण जो 90 हो जाए तुम ये बी ए सी कोण तेल तुम ये बी ए सी कोण युक्त ए बी सी कोण मिसिक तेल के 90 तेल ये त्रिभुजर गोटे कोण 90 डिग्री तेल यही कोण युक्त यही कोण मिसिक तेल के 90 भितर गोटे तो देदेला 50 तेल ये कोणटा तेल के 90 माइनस 50 इज इक्वल टू 40 डिग्री कहला 8 सेंटीमीटर व्यासार्ध विशिष्ट एक वृत्तर परिलिखित वर्गचित्र वृत्तर परिलिखित मान वृत्त बाहर रही वर्गचित्र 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 चारटाक बाहू वृत्त को एमती स्पर्श करमको ये वृत्तर व्यासार्ध दूसरी आर तेल यही के आमको आर वर्गचित्र बाहूटा के अच्छा बर्तमान आम यहीटा को पूरा टाणीद ये जो यहाँ को पूरा टाणी दे बर्तमान केन्द्रटा रही ओ ताले बर्तमान देख ये वृत्तर व्यासार्ध आर ये भी वृत्तर व्यासार्ध के ना आर ताले आम देखिले जे अंतर्लिखित वृत्तर व्यासटा हूँ वर्गचित्र कौन ना बाहू सांगे सामान ये व्यासटा तो आम केगला ना 2R ताले वर्गचित्र बाहूटा भी ये के ना 2R वर्गचित्रटा जितेबाला वृत्तर परिलिखित होती सेतबेले वृत्तर व्यास सहित वर्गचित्रर बाहूटा सामान जितेबाला वर्गचित्रटे जितेबाला वृत्त भितर अंतर्लिखित होते वृत्तर व्यासटा हम वर्गचित्रर कर्ण सागे सामान।
তাহলে এটা উত্তরে ব্যাস সঙ্গে সমান হলে কত হবো না 2 আর 46 নম্বরে যে আমার বর্তমান কয়েছি 8 সেন্টিমিটার ব্যাসার বিষয় এক বৃত্তের অন্তর্লিখিত বর্গক্ষেত্র বাহুর দৈর্ঘ্য কত 45 নম্বরে মু তো মু সেই কথা কইলি যে বৃত্ত মধ্যরে বর্গচিত্রটি যদি অন্তর্লিখিত হয়েছি বৃত্ত মধ্যরে বর্গচিত্রটি যদি অন্তর্লিখিত হয়েছি বর্তমান এঠারে বর্গচিত্রর কর্ণ সহিত বৃত্তর ব্যাসটা সমান তাহলে বর্গচিত্রর বাহুর দৈর্ঘ্যটা সেটি কত আমি কহুছি আচ্ছা তাহলে দেখো এটি ইয়ে হচ্ছে আর এটা বি কত আর কেন এইটু এতিক হচ্ছে বৃত্তর ব্যাসার্ধ এটি এতিক বৃত্তর ব্যাসার্ধ তাহলে বর্তমানে বৃত্তর ব্যাসটা তাহলে কত হল আর প্লস আর ইজিক্যাল টু আর ব্যাসটা হল টু আর সমান বর্গচিত্রর কোণ না কর্ণ তাহলে কর্ণটা হল কত টু আর তাহলে বাহু বর্গচিত্রর বাহু ইজিক্যাল টু কর্ণ বাই রুট টু বর্গচিত্রর বাহু সমান কর্ণ বাই রুট টু সমান টু আর বাই রুট টু রুট টুটাকে টু রে কাটিদেলে এটি কত হব না রুট টু এটা কত হব না রুট টু আর 8 সেন্টিমিটার ব্যাসার্ধ বিশিষ্ট এক বৃত্তরে অন্তর্লিখিত সমবাহু ত্রিভুজর বাহুর দৈর্ঘ্য কত সেন্টিমিটার তাহলে বৃত্তরে অন্তর্লিখিত সমবাহু ত্রিভুজ এটা হলো বৃত্ত তার ভিতরে অন্তর্লিখিত এই যেটা সমবাহু ত্রিভুজটি আচ্ছা তাহলে ইয়ার বাহুর দৈর্ঘ্যটা কত এ বি সি লেটে এ বি হো কিংবা বি সি হো কিংবা এ সি এই তিনটা আমাকে মাগিছে কারণ সমবাহু ত্রিভুজর তিনটা এক বাহু তো সমান এটি আগে উচ্চতাটা অঙ্কন কর এটা এ ডি নেই গেলে বর্তমানে এইটা তা হচ্ছে তার কেন্দ্র ব্যাসার্ধ কত কহিলা আর তাহলে এটি ও এটা তাহলে কত হল না আর আমি জানিছে যে সম্ভাব্য যে উচ্চতাটা হচ্ছে যে এ ও অনুপাত ও ডি এ ও ইজ টু ও ডিটা তোমার হচ্ছে সমান টু ইজ টু ওয়ান তাহলে এ ওটা যদি তোমার দুই ভাগ হচ্ছে ও ডিটা হচ্ছে ভাগে তাহলে এটি দুই ভাগটা তাহলে এটা আমার কত হল আর তাহলে ভাগটা তাহলে কত হবো না আর বাই টু ভাগটা কত হবো না আর বাই টু তাহলে পুরা উচ্চতা এডি এডি ইজিক্যাল টু তাহলে আমি এটি কোণ কহবা না আর প্লস আর বাই টু তাহলে উচ্চতা এডি ইজিক্যাল টু আর প্লস আর বাই টু ইজিক্যাল টু এটি হব কত দুইটাকে এটি গুণ দিও কত হল টু আর প্লস আর কত হল থ্রি আর তাহলে এটা কত হবো না থ্রি আর বাই টু তাহলে এটি উচ্চতা তাহলে আমি এটি কত পাইলে না এডিটা আমি এটি পাইগলে থ্রি আর বাই টু তাহলে সে আমি কেছি ত্রিভুজের বাহুর দৈর্ঘ্য আচ্ছা এটি লক্ষ্য কর ত্রিভুজের বাহুর দৈর্ঘ্যটা মাগুছি সম্বাহু ত্রিভুজের উচ্চতা ইজিক্যাল টু রুট থ্রি বাই টু ইন্টু বাহু সম্বাহু ত্রিভুজের উচ্চতা সমান রুট থ্রি বাই টু ইন্টু বাহু তাহলে আমি যদি বাহু যদি মাগুছি তাহলে এটা কোণ হব না উচ্চতা ইন্টু টু বাই রুট থ্রি ইজিক্যাল টু বাহু বর্তমানে দুইটা আসলে এটি গুণিগলা রুট থ্রিটা আসলে এটি হরণ হয়েগলা সমান তাহলে আমি এটি উচ্চতা তাহলে এটি আমি কত পাইছি না থ্রি আর বাই টু তাহলে এটি পকাও থ্রি উচ্চতা জায়গায় পকাই দিলে থ্রি আর বাই টু ইন্টু টু বাই রুট থ্রি টু টু কটিগল রুট থ্রিটা থ্রিরে কটিগলে কত রহব না রুট থ্রি তাহলে রহিলা কত আও না রুট থ্রি আর তাহলে উত্তরটা তাহলে তোমার কত এটি হল না রুট থ্রি আর তাহলে আর সেন্টিমিটার ব্যাসার্ধ বিশিষ্ট এক বৃত্তরে পরিলিখিত সমবাহু ত্রিভুজ তাহলে পরিলিখিত সমবাহু ত্রিভুজ এটা হল এ বি সি ইয়ার বি সেমিতি উচ্চতা টাণ এটা হল ডি এটা হল তোমার ও তাহলে এটি ও ডিটা তোমার এটি কত হল না আর তাহলে এ ওটা কত এটি হব না টু আর কাহিঁকি না এ ও অনুপাত ও ডি ইজিক্যাল টু টু ইজ টু ওয়ান তাহলে এটি ভাগ্যটা যদি তোমার আর হচ্ছে তাহলে দুই ভাগটা তাহলে কত হবো না টু আর তাহলে পুরা এ ডি ইজিক্যাল তাহলে কত হব এটি না থ্রি আর তাহলে এটি সম্ভাব্য ত্রিভুজের বাহুটা মাগিলা তাহলে পূর্বটার যেমতি কলে সম্ভাব্য ত্রিভুজের বাহু সমান টু বাই রুট থ্রি ইন্টু উচ্চতা সমান টু বাই রুট থ্রি ইন্টু উচ্চতা এটি কত পাইলে না থ্রি আর রুট থ্রিটাকে থ্রিটা কাটিলে এটি কত হল না রুট থ্রি তাহলে টু ইন্টু রুট থ্রি আরটা কত হল না টু রুট থ্রি আর এগুলা সব ফর্মুলা গুলা মনে রাখিব সব যেত সবগুলা করা হচ্ছে টু রুট থ্রি আর কি যেটি রুট টু আর বাহুছে কি যেটি তোমার খালি রুট থ্রি আর আসছে ওগুলা ফর্মুলা গুলা এগুলা সব মনে রাখিব
ଯେତେବେଳେ ଏଠି ବ୍ୟାସାର୍ଦ୍ଧ ମାନେ ବ୍ୟାସାର୍ଦ୍ଧ ଜାଗାରେ ଯେତେବେଳେ ମୂଲ୍ୟ ଦେଇଥିବ ଡାଇରେକ୍ଟ ସେ ଫର୍ମୁଲାକୁ ପୁଟ୍ କରିବ ବାହାରିଯିବ। ବୃତ୍ତାନ୍ତଳିତ ସାମଗ୍ରିକ ଚିତ୍ର ଏକ ଆୟତ ଚିତ୍ର, କାହିଁକି ଦେଖ ଏଇଟା ଯଦି ଗୋଟେ ତୁମର ବୃତ୍ତାନ୍ତଳିତ ସାମଗ୍ରିକ ଚିତ୍ର ଯଦି ହୁଏ, ଆମେ ଜାଣିଛେ ଯେ ସାମଗ୍ରିକ ଚିତ୍ରର ବିପରୀତ କୋଣ ଗୁଡ଼ା ପରସ୍ପର ସମାନ। ଆଚ୍ଛା, ତାହେଲେ ଏଠି ଏ କଣ୍ଟା ଯାହା ସି କଣ୍ଟା ସେଇଆ, ତାହେଲେ ଏ କଣ୍ଟା ଯଦି ଏକ୍ସ ହେଲା ସି କଣ୍ଟା ମଧ୍ୟ ଏକ୍ସ, କିନ୍ତୁ ଆମେ ଜାଣିଛେ ଯେ ବୃତ୍ତାନ୍ତରିତ ଚତୁର୍ଭୁଜର ବିପରୀତ କୋଣ ଗୁଡ଼ା ମିଶି ପରସ୍ପର ପରିପୂରକ, ତାହେଲେ ଏକ୍ସ ଯୁକ୍ତ ଏକ୍ସ ଇଜିକୁ କେତେ, ତାହେଲେ ଏଠି ହେବ 180 ଡିଗ୍ରୀ, ତାହେଲେ ଟୁ ଏକ୍ସ ଇଜିକୁ କେତେ ହେଲା ନା 180 ଡିଗ୍ରୀ, ତାହେଲେ ଏକ୍ସ ଇଜିକୁ କେତେ ହେଲା ନା 180/2 90 ଡିଗ୍ରୀ। ତାହେଲେ ସାମଗ୍ରିକ ଚିତ୍ରର ଗୋଟେ କୋଣ ଯଦି 90 ଡିଗ୍ରୀ ହୋଇଯାଏ, ତାହେଲେ ସେଇଟା କ'ଣ ହେଇଯିବ ନା ଆୟତ ଚିତ୍ର।